नमस्ते। इस चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि जब खांसी जुखाम बहुत ज़्यादा हो जाता है और उससे परेशान होकर आप कोई टेबलेट ले लेते हैं तो वो टेबलेट आपका कफ सुखा देती है। जब आपका कफ सूख जाता है तो आपके सीने में जकड़न महसूस होती है और गले से धीमे धीमे खर खर की आवाज़ें आने लगती हैं। इसके लिए क्या करें? बहुत पुराना नुस्खा लेकर आई हूँ। मैंने अपनी दादी नानी को करते हुए देखा है, मैंने खुद किया है कई बार। ये आप देख रहे हैं, पिसा हुआ सेंधा नमक है। 2 काली मिर्च के बराबर ही हमारे पास 2 टुकड़े छोटे छोटे कपूर हैं। सेंधा नमक पिसा हुआ है। इसे भी मैंने 2 चुटकी में आईडीए से लिया है। इसका क्या करना है, पीस कर पाउडर बना लेना है। सेंधा नमक का, 2 मिर्चई का और 2 टुकड़े छोटे छोटे मिर्चई के बराबर ही कपूर, तीनों को पीस के मिला लेना है। क्वांटिटी का ध्यान रखना, ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना। चीज़ें बहुत फ़ायदेमंद हैं लेकिन ज़्यादा डालने पर ये नुकसान भी कर सकती हैं। आधा चम्मच देसी घी है। 2 चुटकी मिर्चई का पाउडर है, काली मिर्च का, 2 चुटकी सेंधा नमक, 2 चुटकी कपूर। अच्छी तरह से पाउडर बना के इसे आग में गरम कर लेना है। गरम होके जब ये थोड़ा ठंडा हो जाएगा तो इसे इस तरह से आपस में मिला लेंगे। मिला के आपकी जहाँ पसलियाँ दर्द कर रही हैं, जहाँ आपको जकड़न अपने सीने में महसूस हो रही है या गले में भी कुछ खराश और जकड़न है, आप इस पेस्ट से अपनी उन जगहों में धीरे धीरे 3 मिनट तक मसाज करें। ये दिन में 2 बार करना है। इससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा।